So that means the cell membrane is selectively permeable. It can select what has to be allowed and what is not to be allowed, when to allow and when not to be allowed. So that is a very unique feature of cell membrane, which is not fulfilled by this theory, unit membrane theory. Whereas fluid mosaic theory क्या कह रहा है? In the fluid mosaic theory, bilipid layer is same, but the proteins are not in the regular line. They are not forming a regular layer. Rather, they are forming some internal protein, integrated protein, which are found embedded partly or completely, and some proteins are outside. So, ये extrinsic protein है, ये intrinsic protein है. Intrinsic protein can be through and through, or they can be partly embedded. Now through and through वाले क्या हैं? They can act as a channel for a certain type of substance. So suppose it is channel for sodium ion, so it will only allow sodium ion to come in, not the potassium or magnesium or iodide, any other material, not the protein or not the fat, but it will let only sodium ion to come in. So उसके लिए क्या करेगा? When sodium ion is required in the membrane, the some trigger will come here. They will change the gel nature of this channel into sole nature, and the sodium can pass through it. And for that energy is required. ठीक है? तो ये selectivity हो गई. That cell membrane can select what has to be allowed and what is not to be allowed. This theory explains that. This theory also explains that the proteins which are found outside, they are not in a fixed ratio. They can slide. It is something like that. In the sea you find icebergs. Now icebergs are not fixed in one place. They can move. They can move from one place to another place. ठीक है? So sometime you will get iceberg there. Sometime it is not there. Square. आप शरबत बनाते हैं. ठीक है? And you put 3 cubes of ice. The ice cubes are not fixed in one place. They can float. They can move from one place to another. Similarly, cell membrane may have a protein more in this side, more in that side, or sometimes they may move to other place. So, membrane proteins and lipid ratio can change. Sometimes it may be more, sometimes it may be less. Moreover, another property क्या है इसके अंदर कि it has got some glycoprotein, and the glycoprotein जो होते हैं, they are fixed. Glycoproteins are fixed of the every molecule, every cell, और ये glycoprotein उसको recognition दे रहे हैं. मेरे कोट में यहाँ पे एम्बलम लग रहा है सेंट पॉल का, तो सेंट पॉल का ये रिकॉग्नाइजेशन है, दैट इज आई बिलोंग टू सेंट पॉल्स कोट. इफ दिस वीडियो आई पुट समवेयर एल्स, इट विल बी क्लियरली दैट आई एम अ टीचर ऑफ सेंट पॉल स्कूल एंड पुटिंग दिस इन पब्लिक वर्क और दिस, है ना? तो ये गलत. अगर मैं घर के कपड़े पहन करके कुछ करता हूँ तो डजंट बिलोंग टू सेंट पॉल स्कूल. ठीक है? सिमिलरली यहाँ पे ये मेम्ब्रेन के ऊपर एक खास रेखा ग्लाइकोप्रोटीन, द ग्लाइकोप्रोटीन इज गिविंग अ स्पेसिफिसिटी. सो सपोज इट इज से फॉर एग्जांपल फॉर द ब्लड ग्रुप, इट इज द ब्लड ग्रुप ए. सो द प्रोटीन विच इज फाउंड इन द ब्लड ग्रुप ए एंड द प्रोटीन विच आर फाउंड इन द ब्लड ग्रुप बी आर डिफरेंट. सो इन अ पर्सन हुज हैविंग ब्लड ग्रुप ए, इफ यू गिव द ब्लड ग्रुप बी, इट विल इमीडिएटली रिकॉग्नाइजेबली ये हमारा ब्लड नहीं है सर, एंड मार काट शुरू एंड ब्लड ग्रुप ए विल बी क्लॉटेड है, एंटीबॉडीज जो है उसको खत्म कर देगी. ठीक है? तो दिस वी ऑलरेडी स्टडीड इन चैप्टर सर्कुलेशन वाले चैप्टर. ठीक है? सर्कुलेशन वाले चैप्टर में पढ़ा, दैट इज व्हेन अदर टाइप ऑफ ब्लड इज गिवन, तो ब्लड कॉगुलेशन टेक प्लेस. नाउ हाउ ब्लड कम टू नो, दीज आर द थिंग्स. ठीक है? रिकॉग्नाइजेशन, ऑल द एंटीबॉडीज विच आर प्रेजेंट इन आवर बॉडी, दे आर वर्किंग ऑन दिस फिनोमेना ओनली. हाउ आवर बॉडी कम टू नो कि ये हमारी बॉडी का पार्ट नहीं है. जैसे ही हमारे को निमोनिया हो गया, टाइफाइड हो गया, एनी अदर डिजीज इज देयर, आवर बॉडी इमीडिएटली कम टू नो दीज आर द वायरसेज और दीज आर द बैक्टीरिया और दीज आर द पैथोजेंस विच आर नॉट बिलोंगिंग टू आवर पार्ट, दे आर नॉट आवर बॉडी सिस्टम, बिकॉज देयर ग्लाइकोप्रोटीन इज डिफरेंट, देयर ग्लाइकोप्रोटीन इज डिफरेंट एंड दैट इज वाई दे विल बी किल्ड. तो ऑल दीज प्रॉपर्टीज आर वेल एक्सप्लेन्ड बाय फ्लूइड मोज़ेक थ्योरी एंड दैट इज वाई वी आर एक्सेप्टिंग दिस थ्योरी ऑन द that theory of sandwich theory. Okay, so that is all. Now today we shall study about the cell membrane. हो गया हमारा. हम पढ़ते हैं आज प्रोटोप्लाज्म के बारे में. The word proto means first, plasm means fluid. तो it is the first fluid. Because fluid मतलब क्या? It is the most important fluid. ठीक है? Protoplasm is what inside the cell membrane. जब मैं आपको पढ़ा रहा था, मैंने आपको जब लेक्चर दिया था तो मैंने कहा था कि हम क्या, वी आर टेकिंग अ टूर इन द सेल. सो दिस इज द सेल.
So when we enter, सबसे पहले we come across cell wall. Then if we cross this thing, second thing we come across cell membrane. And the next thing what we are come across protoplasm. So we are here inside the cell membrane. All the contents are collectively known as protoplasm. Whatever inside. Inside the cell membrane, whatever things are there, they are collectively known as protoplasm. ठीक है, प्रोटोप्लाज्म की प्रॉपर्टी क्या है? इट इज जेली लाइक, इट इज पानी नहीं है, इट इज जेली लाइक, इट हैज गॉट विस्कोसिटी. ठीक है, इट इज लिविंग. नाउ व्हाट इज मेंट बाय लिविंग? व्हाट इज मेंट बाय लिविंग? इज इट ब्रीदिंग? इज इट ग्रोइंग? चार प्रॉपर्टी पढ़ी थी हमने लिविंग बींग्स की क्लास 9th में, 10th में, दैट इज न्यूट्रिशन, रेस्पिरेशन, ट्रांसपोर्ट एंड एक्सक्रीशन. ठीक है, प्रोटोप्लाज्म इवन शो ऑल दोस थिंग्स, बट दैट विल बी, आप बोलोगे सर इसमें क्या है, तो कोई भी कर, लेकिन प्रोटोप्लाज्म को हम यहाँ पे होम्योस्टेसिस से तो समझ सकते हैं. होम्योस्टेसिस क्या है? इफ यू रिमेम्बर होम्योस्टेसिस, दिस वर्ड्स यू रिमेम्बर तो चल रहे. होम्योस्टेसिस, होम्यो मीन सेम, स्टेसिस मतलब स्टेट, दैट इज सेम स्टेट, मतलब द कंसंट्रेशन विल ऑलवेज बी आइडेंटिकल, सेम, उसमें कोई चेंज नहीं आया. तो लिविंग बींग हैव अ प्रॉपर्टी ऑफ होमियोस्टेसिस, दैट मीन्स इफ द प्रोटोप्लाज्म शुड हैव 78% वाटर तो 78 रहेगा, 98% वाटर तो 98 रहेगा, और अगर वो सीड है तो उसके अंदर 12% तो 12% रहेगा. देर आर डिफरेंट ऑर्गन विच आर, हम कहते हैं जनरली इट इज 70%, बट नॉट ऑलवेज सेम. वाटरमेलन हैज गॉट एज मच एज 98% वाटर, ठीक है, वेयर एज द सीड हैज गॉट एज लो एज 12% वाटर. तो इट डिपेंड्स, बट एवरी प्रोटोप्लाज्म इज अ सर्टन स्पेसिफिक कंसंट्रेशन ऑफ वाटर दैट इट कैन मेंटेन, अ सर्टन कंसंट्रेशन ऑफ ग्लूकोज. इफ एक्स्ट्रा ग्लूकोज इज देयर, दैट विल बी कन्वर्टेड इनटू ग्लाइकोजन. इफ लेस ग्लूकोज इज देयर, ग्लाइकोजन विल बी ब्रोकन डाउन इनटू ग्लूकोज. सो दैट इज, तो ये एक लिविंग बींग की प्रॉपर्टी है. नॉन लिविंग थोड़ी कर सकता, आपका फ्रिज ऐसा थोड़ी कर सकता कि भाई फ्रिज में 2 लीटर दूध होना ही चाहिए, 2 लीटर से कम होगा तो फ्रिज बाहर आ जाएगा, दूध लेकर के अंदर चल जाएगा. इज इट सो? इट इज नेवर सो. 4 लीटर आ जाएगा तो फ्रिज दूध बाहर ढोल देगा, दैट इज ऑल्सो नॉट देयर. बट आवर बॉडी कैन डू, आवर प्रोटोप्लाज्म कैन डू, एक्सेस ऑफ वाटर इट विल डिस्कार्ड इट, एक्सक्रीशन. ठीक है, सो प्रोटोप्लाज्म इज लिविंग, वेरी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी. इट इज फर्स्ट फ्लूइड, इट इज जेली लाइक, इट इज लिविंग. एंड प्रोटोप्लाज्म इज डिविजिबल इन टू 2 parts. 1 is cytoplasm and the other is nucleus. We have seen that the cell has got the most spherical dense structure found in the cell, which occupy the most space, like quite a big space, which was discovered by Robert Brown, that is called nucleus. So in a cell, this is the cell, and yahan pe maan lijiye nucleus hai. So इनसाइड द न्यूज देर इज अनदर न्यूक्लियस, अनदर फ्लूइड इज देयर, पर यहां से लेके यहां तक जो फ्लूइड इज फ्रॉम साइटोप्लाज्म, दिस इज अ साइटोप्लाज्म एंड दिस इज अ न्यूक्लियस. तो सेल कैन बी डिविजिबल इनटू, प्रोटोप्लाज्म कैन बी डिविजिबल इनटू 2 parts, दैट इज द न्यूक्लियस एंड साइटोप्लाज्म. तो इफ द न्यूक्लियस इज जेली लाइक, साइटोप्लाज्म ऑब्वियसली जेली लाइक. इफ साइटोप्लाज्म इज लिविंग एंड प्रोटोप्लाज्म इज लिविंग, साइटोप्लाज्म इज इक्वली लिविंग. देन the protoplasm holds all the different type of cell organelle plus nucleus. protoplasm mein kya cheez hai? protoplasm got all the cell organelle plus nucleus. theek hai, so that is another property of protoplasm. Even contains so many different type of non living materials, molecules, in the form of glucose, in the form of starch, in the form of calcium ion, in the form of magnesium ion, in the form of nucleotide, in the form of nucleosides. बहुत सारी चीजें उसके अंदर पड़ी हुई है, उन सारी चीजों को वो यूज करेंगे जगह जगह पे. ठीक है, सो दैट इज अगेन अ वेरी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी ऑफ द प्रोटोप्लाज्म. तो प्रोटोप्लाज्म की कुछ खास प्रॉपर्टीज मैंने आपको बताई. हु डिस्कवर्ड प्रोटोप्लाज्म? 9th class में पढ़ा है तो एक साइंटिस्ट थे, डुजार्डिन. ठीक है, और इन्होंने जो है उसको डिस्कवर करा. ठीक है, तो ये आप याद रखें प्रोटोप्लाज्म के बारे में. नेक्स्ट इज साइटोप्लाज्म. व्हाट इज साइटोप्लाज्म? व्हाट इज साइटोप्लाज्म?
अभी हमने कहा प्रोटोप्लाज्म माइनस न्यूक्लियस इज साइटोप्लाज्म. सो व्हाट एवर थिंग इज इनसाइड द सेल मेम्ब्रेन दैट इज प्रोटोप्लाज्म, उसमें से न्यूक्लियस को अलग कर देते हैं, दैट इज साइटोप्लाज्म. साइटोप्लाज्म एंड प्रोटोप्लाज्म आर मोर और लेस सेम, बट ये प्रोटोप्लाज्म में न्यूक्लियस भी रहता है, साइटोप्लाज्म में न्यूक्लियस विल नॉट बी देयर. वेरी गुड चिल्ड्रन, है टेंथ बी ना, अभी बाहर ही रुको, स्टे आउटसाइड. नेक्स्ट पीरियड यू विल बी टेकन टू द लैब. कितने बजे से चालू होता है आपको? 10:40 से 35 मिनट, 10 मिनट और. ओके, तो ये प्रोटोप्लाज्म. नाउ साइटोप्लाज्म. साइटोप्लाज्म इज वन इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी गोइंग ऑन इन इट. इफ यू रिमेंबर रेस्पिरेशन, रेस्पिरेशन वॉज कंप्लीटेड टू टू स्टेप्स, वन वॉज ग्लाइकोलाइसिस एंड अदर वॉज क्रेब्स साइकिल. सर अभी इनका पीरियड शुरू होगा, ये तो सीधे लैब में जाएंगे. अभी फोर क्लासेस कैन नॉट बी सिट टुगेदर इन 8 डे. सो यू जस्ट नाउ यू सिट दैट इज आउटसाइड ओनली एंड देन वी विल टेक यू टू लैब. यू कैन टेक यू टू लैब बट मेंटेन डिस्टेंस. ओके, नाउ जो साइटोप्लाज्म, वो ग्लाइकोलाइसिस का प्रोसेस हो रहा था. Where is the glycolysis taking place? It is taking place in cytoplasm. And the Krebs cycle is the place where Krebs cycle is actually taking place in mitochondria. तो हम जो cytoplasm के अंदर होने वाला now दुनिया में बहुत सारे ऐसे organisms हैं जो जिनमें mitochondria नहीं होता, and they are also carrying out respiration. That respiration is taking place in cytoplasm. That is the glycolysis time. Okay? So that's clear to you. तो ये हुआ cytoplasm का. हम पढ़ते हैं साइटोप्लाज्मिक ऑर्गेनेली. ठीक है, नाउ साइटोप्लाज्मिक ऑर्गेनेली में वी शैल स्टार्ट सबसे पहले दैट इज माइटोकॉन्ड्रिया. यू ऑल नो व्हाट इज द अदर नेम फॉर द माइटोकॉन्ड्रिया, व्हाट इज द अदर नेम कॉमनली इट इज नोन एज पावर हाउस. वेरी गुड, सो माइटोकॉन्ड्रिया इज नोन एज पावर हाउस. व्हाई इट इज नोन एज पावर हाउस? बिकॉज इट इज द प्लेस वेयर द रेस्पिरेशन टेक प्लेस एंड एनर्जी इज स्टोर्ड इन एटीपी. So, mitochondria in all the cells, कौन से वाली? Eukaryotic cell. कहाँ पे मिलेगी? Occurrence in all or in the cytoplasm of all eukaryotic cells. In the cytoplasm of all the यूकैरियोटिक सेल. ठीक है, शेप क्या होता है इनका? दे आर रॉड शेप, ओवल और समटाइम राउंड, इवन स्फेरिकल. ठीक है, मेम्ब्रेन कितनी होती है? दे आर डबल मेम्ब्रेन. ठीक है, डिस्कवर करने वाले का नाम था बेंडा, BENDA. नाउ ये जो हमारा माइटोकॉन्ड्रिया है वो डबल मेम्ब्रेन है. द आउटर मेम्ब्रेन, एज आई सेड, इट इज राउंड, स्फेरिकल, ओवल और रॉड शेप, व्हाटएवर इट इज. तो ये अगर हमने बना लिया तो इनर मेम्ब्रेन इज हाईली फोल्डेड, वो कई गुना बड़ी होती है. सो इट विल हैव नंबर ऑफ फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस एंड दीज फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस आर नोन एज, इफ यू रिमेंबर व्हाट दीज प्रोजेक्शंस आर नोन एज, क्रिस्टी. ठीक है, तो क्रिस्टी ये है. ओके, प्लूरल क्रिस्टी है, सिंगुलर क्रिस्टा है? नहीं, सिंगुलर क्रिस्टी है एंड प्लूरल क्रिस्टा है ना. ये इसके बाद ये जो अंदर वाला स्पेस है इसको क्या कहेंगे? मैट्रिक्स. मैट्रिक्स गॉट नंबर ऑफ F0 F1 पार्टिकल्स. दीज F0 F1 पार्टिकल्स आर द साइट वेयर द ATP सिंथेसिस टेक प्लेस. ठीक है, ये है F0 एंड F1 पार्टिकल्स. ठीक है, ओके, देन देयर इज इंटर मेम्ब्रेन स्पेस इज देयर एंड ये कुछ हो गया इसका डिस्क्रिप्शन.
matrix is very important because it contain all the enzymes responsible for carrying out aerobic respiration. Aerobic respiration के लिए कई सारे enzymes चाहिए होंगे. If you remember, we have already studied about this respiration. नहीं पढ़ा हमने respiration, अभी हम पढ़ेंगे प्लांट्स के अंदर. तो रेस्पिरेशन में कई सारे एंजाइम्स की जरूरत पड़ती है. वी शुड ऑल्सो नो दैट द प्रोसेस विच वी आर कैरिंग आउट आउटसाइड इन द इंडस्ट्रीज इन द फैक्ट्री इन साइड द होम इन किचन एंड ऑल दे ऑल आर कंटिन्यूस प्रोसेस. दे रिक्वायर हम अपनी मर्जी से एनर्जी डिसाइड कर लेते कितना दें. वी कैन स्टोव तेज कर लो कम कर लो एंड ऑल. बट बॉडी हैज़ टू कैरी आउट ऑल द रिएक्शंस इन द बॉडीज कंडीशन. What is the pH, what is the viscosity, what is the concentration, what is the temperature, है ना, कौन सी चीज़ कितनी चाहिए, ये सारी चीज़ें फॉर अ सेल इज ऑलवेज फिक्स्ड. मन नहीं लग रहा पढ़ाई में, ये ऐसा लग रहा होगा पढ़ा हुआ है ये पहले का. रिमाइंड मी लेटर बच्चे. तो हाँ, तो माइटो क्या कह रहा था मैं, उनके बॉडी के अंदर क्या ऑल द रिएक्शंस आर टेकिंग प्लेस इन बॉडीज ओन कंडीशन. And for that, several enzymes are required. And for that, what body is doing? Body is breaking that into the small steps. मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल लेता हूँ. मान लीजिए आपका आपका घर का जो है जो क्या कहते हैं लेवल है, आपका घर का जो हाउस का जो लेवल है वो रोड से 6 feet ऊंचा है. तो वी ऑल नो दैट इट इज नॉट प्रैक्टिकल फॉर एवरी वन टू जम्प ऑन 6 feet. यू प्रोबेबली भी जम्प हो सकता है. अगर वहाँ रैंप नहीं बन रहा है, स्टेप नहीं बन रहा है, तब भी आप कूद करके जा सकते होंगे. आप यहाँ से एक छलांग लगा करके जा सकते होंगे. लेकिन फॉर द एल्डर्स व्हाट वी हैव टू डू इज वी हैव टू मेक स्टेप्स, ठीक है, सो दैट द थिंग्स बिकम कन्वीनियंट. बट कई बार क्या होता है, एल्डर्स जो हैं वो और भी बूढ़े हैं, या उनके पैरों में घुटनों में दर्द है या कुछ और है, एंड दे कैन नॉट इवन जम्प दिस मच. देन व्हाट वी हैव टू डू इज वी हैव टू मेक अ रैंप. सो नाउ व्हाट व्हेन वी आर ब्रेकिंग अ रैंप क्या कर रहे हैं अपन, ये जो काम था उसको हमने कई सारे छोटे छोटे स्टेप्स में तोड़ दिया है. नाउ अ रैंप इज थाउजेंड्स ऑफ स्टेप्स. ऑन दैट प्लेस हमने यहाँ पे 6 steps भी लगाया हो सकता था एक एक फीट का, या हम 9 step लगा लेते 9-9 inch का, या हम 12 step लगा लेते 6-6 inch के, डिपेंड करता है. छोटे बच्चे होते हैं, KG के बच्चे होते हैं, वी मेक स्टेप्स ऑफ 6-6 inch, ठीक है, बिकॉज दे कैन नॉट पुट देयर द सेम. अभी यहाँ जो स्टेप्स है वो 8-8 inch के हैं, ठीक है, बिकॉज दे आर इन क्लास 1 एंड नाउ दे कैन पुट देयर लगे. एंड हो सकता है जब आप किसी शॉप वॉप में जाएंगे इतनी जगह नहीं होती है, खड़ी स्टेप लगा देते हैं 1-1 feet की. दे आर जवान, वो तो चढ़ सकता है, ठीक है, लेकिन जब या फिर अगर आपको स्कूटर चढ़ाना है तो आप सीढ़ी से थोड़ी चढ़ाएंगे. तो व्हाट यू हैव टू डू इज यू आर ब्रेकिंग दैट इनटू मेनी स्मॉल स्टेप. तो स्मॉल स्टेप में क्या है, धीरे धीरे एनर्जी देनी पड़ती है. जितना बड़ा स्टेप होगा आपको उतनी ज़्यादा एनर्जी लेनी पड़ेगी. नाइन स्टेप होगा तो यू विल हैव टू इन्वेस्ट लॉट ऑफ एनर्जी, है ना. तो यही काम यहाँ हो रहा है. इन द बॉडी देर आर सम केमिकल रिएक्शन विच में रिक्वायर लॉट ऑफ एनर्जी. नॉट दैट मच ऑफ एनर्जी वी कैन नॉट पुट बिकॉज द बॉडी हैज अ लिमिटेशन. वी हैव टू मेंटेन अवर बॉडी टेम्परेचर 37 degrees Celsius. तो हाउ विल डू दैट, हाउ विल डू 37 टेम्परेचर भी रखना है, उस प्रोसेस को भी करना है जिसको ज़्यादा एनर्जी चाहिए. तो किचन में तो हम क्या करते हैं, विल पुट द गैस इन टू द फुल, ठीक है, लेकिन हम गर्म बॉडी में थोड़ी कर सकते हैं. अगर बॉडी में हर सेल में फुल एनर्जी आ रही होगी तो हम खुद ही जल के भस्म हो जाएंगे. वी आर सेल्फ एंड इट हैपन्स समटाइम इन द मेटाबॉलिक एक्टिविटीज गोज आउट ऑफ कंट्रोल, द बॉडी बर्न्स. यू सी देर आर सेवरल सच केसेस हैज बीन टेकन प्लेस इन द नेचर. वो कौन सा एरर था किसी को समझ नहीं आया, क्योंकि उतना समझने लायक टाइम भी नहीं बचता वहाँ पे, है ना. बट इन मोस्ट ऑफ द थिंग्स द रिएक्शंस आर ब्रोकन इन टू द स्मॉल स्टेप्स, ठीक है. अगर हमने ये कहें कि जैसे आपको 5 जनों को मिलकर एक प्रोजेक्ट बनाना है और बोल दिया कि भाई 50 पेज का प्रोजेक्ट होना चाहिए, तो बोले यार एक जना बोल के 50 पेज कहाँ लिखेगा, तो आप क्या करते हैं, 5 जने जो है 10-10 पेज का डिवाइड कर लो कि भैया तू जो है इसका फंक्शन लिख देना, तुम जो है इसका एडवांटेज डिसएडवांटेज फोटोग्राफी कर देंगे, तुम जो है उसका ग्राफ और डेटा कलेक्शन का काम कर लेना, तुम जो है इसका केस स्टडी का कर लेना, तो देन द वर्क बिकम ईजी. सिमिलरली यर द स्टेप्स आर ब्रोकन इन टू द, सो द वन प्रोसेस जो हम लिखते हैं ना एक रिएक्शन में, C6H2O+C6H2O6+6 oxygen gives 6 carbon dioxide plus 6 water. Reaction is not taking place in that manner. Reaction is taking place into many small steps.
And all these steps are actually taking place in mitochondria. For that, so many enzymes are required that all are present in matrix. Once those things are done, तो energy बनती है. Those energy packets reaches here into F0F1 particles. F0F1 particles are those places where the ATP synthesis take place. ठीक है, we all know about ATP. हमको मालूम है ATP जो है energy currency है. जैसे बाहर हमारे रुपये चलते हैं, 500,000 के नोट, 2,000 के तो बंदी हो गए, 500 और 2,000 के नोट है ना, 150, 2 रुपये, 1 रुपये के नोट. उसे हमारी बॉडी के नोट क्या है, करेंसी क्या है, वो ATP है. वॉट एवर वर्क, आई एम टॉकिंग, आई एम स्टैंडिंग, आई एम मूविंग माई हैंड, आई एम लुकिंग देयर, दे लुकिंग देयर, आप सुन रहे हैं मुझे, देख रहे हैं, विचलित भी हो रहे हैं, कई बार बाहर भी जान जा रहे हैं, टेंथ के बच्चे आ गए हैं ना, कभी बोले यार ये सर क्या बोर कर रहे हैं, फालतू की बात है. ये चीज़ें हमने बाल्यकाल में पढ़ ली थी, 6th class से पढ़ते आ रहे हैं सेल्स के बारे में. तो ये सारी जो चीज़ों के लिए दैट एनर्जी इज रिक्वायर, वेयर दिस एनर्जी इज कमिंग फ्रॉम, दैट इज कमिंग फ्रॉम ATP. तो ATP इज जस्ट लाइक ए बैटरी जो आपके घर में लगती है, हर न्यू डिवाइस में, एवरी डिवाइस इज गॉट बैटरी नाउ डेज, मेड बी दिस मोबाइल हैज गॉट बैटरी, दिस लैपटॉप हैज गॉट बैटरी, उसके अंदर टाइमर की बैटरी है, हमारे पास में दुनिया भर की जितनी भी चीज़ें हैं घर में, टाइम पीस हो सकता है, क्लॉक हो सकता है, जो भी चीज़ें हैं, ऑल हैज गॉट बैटरी. तो ये बैटरी सिस्टम हमारा है ATP फॉर्म, वेयर द ATP फॉर्म इन माइटोकॉन्ड्रिया. ठीक है, तो माइटोकॉन्ड्रिया आ गया आपको समझ में. नाउ इन अ वेरी एक्टिव सेल वेयर द एनर्जी रिक्वायरमेंट इज वेरी वेरी हाई, दे मे बी एज मच एज 500 to 1000s ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया. ठीक है, कई सारे छोटी सी तो सेल आप अंदाज लगा लीजिए, आप सेल इटसेल्फ इज माइक्रोस्कोपिक, हाउ कैन इट बेयर 500 to 1000 more than 1000 of mitochondria. So how small they are and yet they are performing the things. Ab aap ek ghora dekhiye, bumblebee, how many times it flutters its wings in a second. So if suppose it is flying 5 minute ke liye, to usko kitni energy ki zarurat padegi, where this all energy will come from. So that energy is actually produced in the cells. Theek hai, and all these are actually produced in mitochondria. That's all for today. So in the next class we'll study